इसके माँ का आ गया अपन कुरुक्षेत्र में। किधर गया रे बंटी? अरे भड़वा साला, कभी भी एक बार में साला एक जगह पर नहीं पहुंचता। अरे माँ कसम मूसा के आदमी को मारने का है, समझा क्या? किधर था रे साला भड़वा? तो माँ कसम सुनना साला, से एक बार ध्यान रखो। माँ कसम आज मूसा का एक एक आदमी को मारेगा। ब्रिज पे अपन लोग को आज कैंपेन करने का है। माँ कसम बाप का भाई का सबको ठोकेगा, समझा क्या? अपन आगे ले इसके माँ का चुपचाप बैठने का। जब तक अपन बोलता नहीं ना कोई फायर नहीं करेगा, समझा क्या? और कुक्कू साला तो अपना जादू इधर मत दिखाने का, समझा क्या? अब देखता है साला किधर है सब लोग। माँ कसम चुपचाप वेट करने का, सब लोग अपन के पास में रहने का। गाड़ी आ रही है, माँ कसम सबको ठोकेगा रे साला। गाय तोंडे के सामने किसी का नहीं चलेगा। एक एक का देखो कैसा फट के फ्लावर हो गया है। माँ कसम देख आगे भी एक गाड़ी आने वाली है साला, कोई कुछ नहीं बोलेगा। एक कुक्को अबे तेरे को अपना जादू दिखाने का है। गाड़ी आ रही है, माँ कसम एकदम चुप बैठ, देख अपन कैसा ठोकता है इसकी माँ का। गाय तोड़ने से पंगा लिया का साला, किसी को नहीं चलेगा। देखा तुम लोगों ने कैसा कान का एकदम गुड़गांव बना देला है, सब कैसा चुगनू बन के चमक रहा है। मैं बोला था ना अब आ रही है, देख साला एक एक को ठोकेगा, एक एक को। माँ कसम मूसा का एक भी गुर्गा बचने का नहीं मानता है, एक एक को ठोक देगा साला। आज अपन बताएगा कि गाटोंडे माँ कसम क्या चीज़ है साला। गाड़ी को क्या मस्त उड़ेला, ऐसा तो सनी देओल की पिक्चर में भी कोई सीन नहीं होता। अरे भड़वा तू क्या देख रहा, तू भी मरेगा साला। तू सर्कल आ रहा है लेकिन टेंशन नहीं लेने का। बंटी जब तक मैं नहीं बोलेगा मारने का नहीं, इसके भड़वा बंटी साला कभी अपना नहीं सुनता है। लेकिन माँ कसम सबको ठोकेगा एक एक को साला। सबको पता चलेगा कि अपन स्वथामा किस लेवल का है। अगला गाड़ी आ रहा है, लेकिन माँ कसम एक भी आदमी इधर से जिंदा बच के नहीं जाना चाहिए। बाहर निकल इसके माँ का। आज बताएगा रे तेरे को कैसा गाय तोंडे क्या चीज है। ये देखा सबकी गाड़ का जुगनू बनकर रोड पे अपन कैसा फैला देला है। ड्रॉप पे जा। अरे भाई ड्रॉप ही नहीं दिखाई दिया यार, ये देखो ग्लिच हो गया। ये देखो देखो यार प्लेयर। अभी दोनों डाउन हो गए। आई एम सॉरी, आई एम सॉरी, आई एम सॉरी। लूट ड्रॉप कर रहा है ये देखो। अभी तू कहाँ पे जा रहा है? नीचे गोली मारूंगा। और ड्रॉप कर, चल स्नाइपर सप्रेसर भी दे। रुक जा अबे जा मत, रुक जा तू। स्नाइपर सप्रेसर दे और व्हीकल पार्किंग। ये कार शॉप को थोड़ा सा अलग लुक देता हूँ मैं। ड्राइविंग पे अभी वहां पे बंदा बैठा है। कैसे ले लो? वो कार आ रही है, कार आ रही है। कार आ नहीं, अब जा रही है कार। ओह शिट यार, उनको मैं क्यों फायर किया यार? वो आने चाहिए थे आगे। कम ऑन यार।
पे कोई बोट वगैरह है? Come on, oh shit! ये कार पार्किंग देख के पागल हो जाएंगे अगर ये बंदे यहाँ पर आ गए। सबसे पहले मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने ड्राइवर को मार दिया साला।